क्या आपने कभी सोचा है छींक क्यों आती है? हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आयरा। करते हैं आज इस टॉपिक पे बात। असल में छींक हमारी बॉडी का नेचुरल डिफेंस सिस्टम है। जब हमारी नाक में धूल, पराग या कोई जम्स चला जाता है तो हमारा ब्रेन तुरंत सिग्नल भेजता है और हमारी बॉडी तैयार हो जाती है। फिर अचानक छू के साथ वो सारी चीज़ें बाहर निकल जाती हैं। कुछ लोगों को सनलाइट में भी छींक आ जाती है। इसे कहते हैं फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स। यानी छींक सिर्फ इरिटेशन नहीं है, बल्कि हमारी बॉडी को खुद सेफ और क्लीन रखने का तरीका है। तो अगली बार छींक आने पर टेंशन मत लो, समझो ये हमारी बॉडी की छोटी सी सुपर पावर है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें।